एक घने जंगल में एक छोटी सी चिड़िया रहती थी, चिंकी। वो बहुत मेहनती और ईमानदार थी। हर दिन वो दाना ढूंढती और अपने छोटे से घोंसले में जमा करती। एक दिन चिंकी को जंगल में एक चमकता हुआ सोने का दाना मिला। वो हैरान हो गई, ये तो बहुत कीमती है। लेकिन चिंकी ने सोचा, ये मेरा नहीं है, इसे उसके मालिक को लौटाना चाहिए। रास्ते में एक बंदर मिला। उसने दाना देखा और बोला, अरे ये तो मेरा है, मुझे दे दो। चिंकी समझ गई कि बंदर झूठ बोल रहा है। उसने मना कर दिया और आगे उड़ गई। आगे जाकर उसे एक बूढ़ा हाथी मिला। हाथी उदास था। चिंकी ने पूछा, क्या हुआ? हाथी बोला, मैं अपना सोने का दाना खो बैठा हूँ, वो मेरे बच्चों के लिए था। चिंकी तुरंत समझ गई, यही असली मालिक है। चिंकी ने वो दाना हाथी को दे दिया। हाथी खुश हो गया और बोला, तुम बहुत ईमानदार हो। उसने चिंकी को बहुत सारे ताज़े फल और अनाज दिए। चिंकी ने सीखा, ईमानदारी हमेशा सबसे बड़ा धन होती है। सीख, ईमानदारी का फल हमेशा मीठा होता है। लालच करने वाला हमेशा हारता है।